हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके ही चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जिस दवाई के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, जिस दवाई से आपको वाकिफ रूबरू करवाना चाहते हैं, उसका नाम है पेडीवे एटी जूनियर सिरप। फ्रेंड्स, स्मार्ट वे वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड अहमदाबाद का एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, जो छोटे बच्चों में यदि वूपिंग कफ, बलगम वाली खांसी जिससे पूरे सीने में जकड़न हो गई है, सांस लेने में तकलीफ आ रही है, बच्चे की आवाज़ चेंज हो गई है और उसका खांस खांस के बुरा हाल है, कफ बाहर नहीं निकल पा रहा है, इन सभी प्रॉब्लम के ऊपर पेडीवे एटी जूनियर सिरप बहुत ही बढ़िया सिरप है। फ्रेंड्स, बच्चों के हिसाब से इसमें तुलसी फ्लेवर दिया गया है, बढ़िया स्वीटी सा टेस्ट है, मीठा टेस्ट है। तुलसी फ्लेवर से जो गले में खरखराहट है, जो खराश बनी हुई है जिससे आवाज़ चेंज हो गई है, उसमें भी काफ़ी रिलीफ पहुंचाता है। यानी कि बच्चों को यदि जकड़न वाली खांसी हो गई हो, जिनकी आवाज़ चेंज हो गई हो, कफ ने पूरी तरीके से श्वसन तंत्र को, जिसमें फेफड़ों को पूरी तरीके से कफ ने जकड़ लिया है, उसके अंदर बहुत ही बढ़िया सिरप काम आता है। फ्रेंड्स, लगभग 70 रुपये की MRP में आपको आपके नियरेस्ट सभी मेडिकल स्टोर्स पर बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। फ्रेंड्स, बात करेंगे कंटेंट की या उसमें जो जो दवाइयाँ मिली हैं उसके बारे में। फ्रेंड्स, सबसे पहले इसके अंदर टर्बूटालिन सल्फेट लिया गया है। टर्बूटालिन सल्फेट जो काम करता है, वो फेफड़ों तक पहुँचने वाला जो वायु मार्ग है, मुंह से लेकर फेफड़ों तक जो ऑक्सीजन हम लेते हैं, उस पूरे एरिए को यदि वो कफ से पूरा पैक हो गया है, पूरी तरीके से जकड़ गया है, उसको खोलने का काम करती है, उसको आराम पहुंचाने का काम करती है, जिससे सांस लेना, ऑक्सीजन को लेना और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ना का रास्ता पूरा सुगम हो जाए। फ्रेंड्स, यूज़ की यदि हम बात करेंगे तो टर्बूटालिन दमे के कारण घरघराहट जो होती है, सांस ना आने की वजह से या कफ ज़्यादा हो जाने की वजह से, कुछ बच्चों में कफ ज़्यादा जमा हो जाने की वजह से जो घरघराहट की आवाज़ आती है, उसके लिए करता है। सांस में यदि कमी आ रही है, सांस फूल रही है, सीने में जकड़न हो गई है, उसमें बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है टर्बूटालिन सल्फेट। सेकंड जो दवाई इसमें ली गई है फ्रेंड्स, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड लिया गया है। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड जो है कफ गलाने के लिए काम करता है। फ्रेंड्स, यदि बच्चे को बहुत ज़्यादा कफ हो गया है, जकड़न हो गई है, जिसकी वजह से सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो टर्बूटालिन सल्फेट जो है उस पूरे एरिए को सांस लेने के लिए सुगम बनाता है। हमारी श्वास नली जो है उसको खोलने का और लंग्स को खोलने का काम करता है। ऐसे ही एम्ब्रोक्सोल जो है, वहाँ पर जो भी कफ, बलगम, अगर श्वसन तंत्र में, फेफड़ों में, श्वास नली में अगर गाढ़ा गाढ़ा बलगम, अगर वहाँ कफ चिपका हुआ है, उसको मेल्ट करने का काम करता है, जिसका उपयोग बच्चों में जो खांसी श्वसन रोग की से जुड़ी हुई है, सांस की वजह से जो खांसी जुड़ी हुई है, या कफ अत्यधिक गाढ़ा या बलगम हो गया है, उसको उपचार में होता है। एम्ब्रोक्सोल को ज़्यादा से ज़्यादा कफ सिरप में इसलिए मिलाया जाता है कि जो बलगम गाढ़ा हो गया है उसको मेल्ट करने का काम करता है। साथ ही साथ इसमें लिया गया है गुफेंसिन। गुफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है, वो हमारी श्वास नली में जमे हुए बलगम को गलाने का काम भी करता है, कफ को पतला भी करता है, साथ ही साथ जो कंजेशन हो गया है, जकड़न हो गई है, उसको क्लियर करने का काम करता है और सांस लेने में आसानी पैदा करता है। फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया ड्रगों को मिलाकर एक कॉम्बिनेशन बनाया गया है, जो छोटे बच्चों में यदि कफ वाली खांसी, जकड़न या बच्चे की आवाज़ चेंज हो गई हो या उसके सीने से घड़घड़ाहट की आवाज़ आ रही हो, उसके लिए बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। साथ ही साथ मेंथोल लिया गया है, जो तुलसी के फ्लेवर में लिया गया है, तो ऐसे टाइम पे जो खराश रहती है उस पे भी काम करता है।
फ्रेंड्स बात करेंगे डोजेस की, तो यदि बच्चा 3 साल से 6 साल तक का है, आप उसे 2.5 ml दवाई दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं, हर 6 घंटे के अंतराल में दे सकते हैं। फ्रेंड्स आपको दवाई देने के लिए थोड़ा सा गुनगुना पानी लगेगा, यानी कि आधा कप हल्का गुनगुना पानी, उसमें आप आधे चम्मच 2.5 ml दवाई मिलाकर बच्चे को पिलाएं। इससे उसके जो गले में उसकी आवाज़ चेंज हो गई है या तकलीफ़ बनी हुई है, तो गर्म पानी से भी उसकी सिकाई हो जाएगी और दवाई का रिज़ल्ट भी बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स बच्चा यदि 5 साल से 10 साल का है तो आप इस दवाई को उसे 5 ml 1 चाय के चम्मच के बराबर दवाई आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। 3 बार फ्रेंड्स बच्चे की कंडीशन के ऊपर डिपेंड करेगा कि उसके कंजेशन कितना ज़्यादा है। आपको ये देखना है कि यदि कंजेशन बहुत ज़्यादा है तो आप हर 6 घंटे के अंतराल में 3 बार डोज देंगे, और यदि नॉर्मल कंजेशन है तो आप उसे सुबह और शाम दिन में 2 बार एज के हिसाब से या तो 2.5 ml या 5 ml दवाई देंगे। फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया सिरप है जो बच्चों में जकड़न वाली, बलगम वाली, इस टाइप की जो खांसी हो जाती है जिसमें उसकी आवाज़ भी चेंज हो जाए, सीने से उसके बहुत गड़गड़ाहट सी आवाज़ आए, सांस लेने में उसको तकलीफ़ लग रही हो और उसका कफ आपको लग रहा है कि चौक कर गया है और निकल नहीं पा रहा है, उसमें बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देती है। फ्रेंड्स साइड इफ़ेक्ट की यदि मैं बात करूँगा तो टर्बूटालिन का जो साइड इफ़ेक्ट है, यदि ओवरडोज हो जाता है तो बीपी को हाई कर देता है, साथ ही साथ सांसों में चक्कर आने की भी प्रॉब्लम आती है। एक तो बीपी को हाई कर देता है, दूसरा चक्कर आने की प्रॉब्लम आती है, और तीसरा जो है इसमें ड्रॉजीनेस रहती है, नींद बहुत ज़्यादा आती है, साथ ही साथ हेडेक भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स ये साइड इफ़ेक्ट तो ओवरडोजेस के हैं, तो डोजेस अपने को जैसा मैंने बताया है वैसा दे सकते हैं, या सेवन करने से पहले आप अपने फैमिली डॉक्टर से भी मिल सकते हैं। फ्रेंड्स आई होप मेरे इस वीडियो से मेरे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचे, यही मेरा उद्देश्य रहता है। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करते चलिए, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता रहे और हम इसी तरह के नए नए वीडियोस आपके समक्ष लाते रहें। जय हिंद।